Hello guys, once again welcome you all in this brand new video. So today we'll talk about one more NLU and that is nothing but CNLU, the Chanakya National Law University, Patna, and how you can enter after cracking the CLAT. So guys, watch this particular video till the end. We'll talk in detail about all the parameters such as eligibility criteria, paper pattern, cutoff, seat availability, fee structure, selection process, placement packages, and the top recruiters who will pick you up and will provide you the best packages. Okay guys, so law as a field aapne choose kar rakha hai. So guys, डेफिनेटली आपको टॉप लॉ कॉलेजेस टारगेट करने चाहिए. क्यों? क्योंकि टॉप कॉलेज आपको बहुत अच्छा पैकेज प्रोवाइड करने वाली है और आपका करियर वहां सेट होने वाला है. सो स्टे ट्यून्ड विद मी. एंड बिफोर मूविंग फर्दर गाइस, वी हैव लॉन्च्ड द बैचेस फॉर ऑल लॉ एंट्रेंस एग्जाम. सो यू कैन प्रिपेयर विद अस फॉर महाराष्ट्र लॉ सीटी 3 इयर्स एंड 5 इयर्स फॉर क्लैट, यूएलएलबी, बीएचयू लॉ, आईलेट, एलसैट एंड वेरियस लॉ एंट्रेंस एग्जाम्स आर देयर, इवन स्लैट, एनएमआईएमएस स्लैट and Christ CULLE. So guys, you will interact live with us, you will receive the books at your doorstep, you will learn very shortcut trades, self-class, recorded videos, topic test, mock test, WhatsApp group will be made where you can share your overall doubts, and throughout this period you will solve around 10,000 plus questions. And one more thing, you will get the mentorship, total guidance about the counseling process and lot more things, the motivations, community effects and lot more things with by our experts. So that's it guys. If you want a preparation, book your seat right now, call on 8828581454 or visit our website manulook.com/law-entrance. So let's start the tour. CNLU, the Chanakya National Law University, Patna, is a leading law college situated at Mithapur, Patna, Bihar. Okay, and it was established in 2006, enacted by the Bihar State Legislature and spread across 18 acres. So guys, campus thoda chota hai, but facilities aapko sari milne wali hai at CNLU, Patna. If we talk about the ranking, then CNLU is ranked 11th. In India among all law national universities. Okay guys, the NLUs, among all NLUs, 23 NLUs are there, aur usme se aap iski position rakh sakte ho at 11th. Approved by BCI, UGC and the MHRD, it offers various legal programs like BALLBB hai yaha, BBLLBB hai, LLMB hai, PG diploma programs are, various doctoral and postdoctoral programs are there. Admissions through CLAT bus. Entry chahiye to CLAT to aapko crack karna hi hai guys. So integrated 5-year program, uske liye jana chahte ho, CLAT ka preparation kar lo guys. Ab yahan aisa funda hai guys, BALLB to aap karne hi wale ho. Overall jo seats hai uske bare mein main baat karunga, lekin BALLB jo program hai wo start hua tha 2006 aur BBLLB jo program hua tha start wo hua tha 2013. अब BBLLB कौन कर सकता है? हर कोई कर सकता है, बट ऑल दोज कैंडिडेट्स जिन्होंने 10+2 में कॉमर्स लिया था वो डायरेक्टली जाने वाले हैं BBLLB के लिए. सिर्फ BBLLB का प्रोग्राम वो चूज कर सकते हैं, BLLB नहीं. ओके गाइस, ये एक फंडा जरूर है CNLU में. थereafter इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें गाइस, इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे कि मैंने कहा 18 एकर्स में फैला हुआ कैंपस है गाइस. कैंपस छोटा है ओके, बट फैसिलिटीज बहुत सारी है. सो अ लार्ज कलेक्शन ऑफ ई सोर्सेस, लाइक अब यहाँ लाइब्रेरी भी बहुत अच्छी है और ई रिसोर्सेस भी है, लाइक लेक्सेस नेक्सेस, हैन ऑनलाइन, जेस्टर, एयर, एसएससी एंड अदर मटेरियल्स आर हॉलमार्क ऑफ लाइब्रेरी. लाइब्रेरी में सब तो मिलने वाला है. एंड द इंटायर यूनिवर्सिटी कैंपस हैज वायरलेस कनेक्टिविटी, इंटरनेट फैसिलिटी, ऑडिटोरियम है, अकोमोडेशन फैसिलिटीज है. अब यहाँ गाइस फर्स्ट ईयर और सेकेंड, थर्ड और फोर्थ, ओके, जो भी कंसेक्यूटिव ईयर्स है, अब यहाँ जो हाईएस्ट रैंकर होने वाला है, जो भी ज्यादा मार्क्स स्कोर करने वाला है, उसके पास एक अपॉर्चुनिटी मिलती है कि अकोमोडेशन में वो अपना पर्टिकुलर रूम चूज कर सकता है, उसे कौन से पर्टिकुलर रूम में जाना है. सो यहाँ गाइस मार्क्स आपके थोड़े मैटर करने वाले हैं. और एक और बात बता दूं गाइस, अटेंडेंस को लेकर, यस, अगर आप 70-75% अटेंडेंस है तो आपको 1 मार्क मिलने वाला है, और वही आपकी अगर 90-100% अटेंडेंस है तो आपको 5 मार्क्स मिलने वाला है. सो मार्किंग सिस्टम भी है अटेंडेंस को लेकर, ओके. अटेंडेंस अगर कम रहेगी तो मार्क्स नहीं मिलने वाले, अटेंडेंस अगर अच्छी रहेगी तो उसके बेस पे आपको मार्क्स भी मिलने वाले. ओके गाइस, नाउ लेट्स टॉक अबाउट सीट एंड फी सेटिंग. सो 150 सीट्स ऑलमोस्ट हम कहते हैं, 132 सीट्स आर देयर. अब इसमें 5% रिजर्वेशन फॉर पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट, जहां 7 सीट्स अलॉट होती है, और 5 सीट्स जो है वो है फॉर एनआरआई कैंडिडेट और फॉरेन नेशनल्स के लिए. ओके गाइस, सो 12 सीट्स प्लीज, 132, 144 और कुछ सीट्स भी है डिफेंस पर्सनल के लिए भी होती है, 150 सीट्स पकड़ के चलो. अब 132 सीट्स जो फिक्स है उसमें से 66 सीट्स आर देयर फॉर द BALLB एंड 66 सीट्स आर देयर फॉर द BBLLB. और जैसे कि मैंने कहा है, BBLLB कौन कर सकता है, जिन्होंने कॉमर्स किया है एट 10+2 वो डायरेक्टली जाने वाला है BBA प्रोग्राम के लिए, और साइंस और आर्ट्स से करने वाले जाने वाले हैं बैचलर ऑफ आर्ट्स के लिए, और वो अगर चूज करना चाहते हैं BBA तो कर सकते हैं, बट कॉमर्स वाले जाएंगे डायरेक्ट BBLLB के लिए.
ओके अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 40% सीट्स आर देयर 53 सीट्स, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन 13 सीट्स, एससी ऑफ बिहार। अब गाइस यहां एससी एसटी को लेकर बैकवर्ड क्लास को लेकर बिहार के कैंडिडेट के लिए ही है ओके, एससी ऑफ बिहार 16% सीट्स आर देयर 21% फॉर एसटी 1 सीट, एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लास एबीसी जिसे बोलते हैं 24 सीट्स आर देयर बैकवर्ड क्लास के लिए 16, वुमेन ऑफ बैकवर्ड क्लासेस डब्ल्यूबीसी ऑफ बिहार 4 सीट्स। अब गाइस ऐसा है कि एससी और एसटी को लेकर सीट्स फिलअप नहीं हुई है, वैकेंट हुई है, तो ये जो सीट्स मिलने वाली है वो स्टार्टिंग में मिलने वाली है सीधी वुमेन ऑफ बैकवर्ड क्लासेस इनको मिलने वाली है, दे आफ्टर बैकवर्ड क्लास एंड एबीसी इनको मिलने वाली है ओके गाइस। टोटल फी स्ट्रक्चर की बात करूं देन गाइस फी स्ट्रक्चर थोड़ी हाई जरूर है, 9 to 10 lakh तो होने वाला है, फी स्ट्रक्चर जो है 2 lakh and 8,000 पर ईयर। सो दूसरे अगर एनालिस्ट की बात करूं तो फी स्ट्रक्चर कम है, दूसरे एनालिस्ट की बात करूं कि कट ऑफ को लेकर तो वो एनालिस्ट भी काफी हाई रैंक पर है गाइस, ये प्लेसमेंट क्राइटेरिया वगैरह बहुत अच्छे हैं, सीएनएमयू पटना इतने नहीं है, बट गाइस यस दिस इज अ जज मेकिंग फैक्टर। यस गाइस एनएलयू पटना से जितने जजेस आए हुए हैं चाहे वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो, हाई कोर्ट हो या सुप्रीम कोर्ट हो ओके गाइस, सो ये कॉलेज जाना जाता है एज अ जज फैक्ट्री ओके। सो लेट्स टॉक अबाउट द क्लैट, क्योंकि इसी से तो अंदर जाना है। सो कॉमन लॉ एडमिशन टेस्ट फर्स्ट क्लैट वॉज एस्टैब्लिश इन कंडक्टेड इन 2008, उसके बाद एमसीक्यूज बेस्ड ऑफलाइन व्हिच वाज एमसीक्यू बेस्ड एंड ऑफलाइन, उसके बाद 2015 में 7 और एनएलयूज पार्टिसिपेट हुए, क्लैट ऑनलाइन हो चुका, बिफोर क्लैट वाज कंडक्टेड बाय एनएलयू बाय द रोटेशन एंड उसके बाद कंडक्ट करने लगी एग्जीक्यूटिव कमेटी ऑफ कंसोर्टियम। नाउ पेपर पैटर्न आप जानते होंगे गाइस, नहीं जानते कोई बात नहीं, विल टॉक इन डिटेल। टोटल टाइम ड्यूरेशन 120 मिनट्स, ऑनलाइन एमसीक्यूज होने वाले हैं ओके, दीज ऑल आर द सेक्शन इंग्लिश लैंग्वेज 28 to 32 क्वेश्चंस, करंट अफेयर्स, लीगल रीजनिंग, लॉजिकल रीजनिंग एंड क्वांटिटेटिव टेक्निक्स, क्वांटिटेटिव टेक्निक्स कुछ शॉर्टकट ट्रिक्स तो आपको सीखना जरूरी है गाइस, 13 टू 17 क्वेश्चंस होते हैं सिर्फ। सो ओवरऑल 150 क्वेश्चंस आते हैं 120 मिनट्स के लिए, सो स्पीड और एक्यूरेसी बनाए रखना बहुत जरूरी है गाइस। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट होता लास्ट वीक ऑफ दिसंबर और फर्स्ट वीक ऑफ जैन, एडमिट कार्ड आउट हो जाएगा सेकंड वीक ऑफ अप्रैल एंड एग्जाम जो होती है आपकी फर्स्ट वीक ऑफ मई तक हो जाती है गाइस। अब यहां नेगेटिव मार्किंग सिस्टम भी है, +1 -0.25 नेगेटिव मार्क, इनकरेक्ट कर रहे हो गाइस तो मार्क्स थोड़े कम होने वाले। अब अगर आपको सीएनएलयू पटना में एंटर होना है गाइस, सो कट ऑफ ये रहे आपके सामने, जनरल कैटेगरी 432 पे ओपनिंग रैंक था, अब ओपनिंग रैंक को छोड़ो गाइस, क्लोजिंग रैंक 1142, बिलो 1000 अगर आपका रैंक है क्लैट में इजीली आप सीएनएलयू पटना टारगेट कर सकते हो इन द फर्स्ट राउंड ओके, सेकंड राउंड में इससे और ज्यादा रैंक बढ़ जाएगा। ओबीसी कैटेगरी 1182 टू 2009, एससी 4,330 टू 15,248 और एसटी 15,000 टू 20,698 ओके गाइस, तो ये फिगर जो है रैंक को लेकर ओके। नाउ लेट्स टॉक अबाउट द सिलेक्शन प्रोसेस क्राइटेरिया, और उसके बारे में आप जानते ही हो, एक काउंसलिंग प्रोसेस होता है उसके थ्रू सारे एडमिशंस होते हैं, जस्ट दीज ऑल आर द स्टेप्स। रजिस्टर ऑनलाइन, आपको ऑनलाइन रजिस्टर करना पड़ता है, देन आफ्टर क्रिएट प्रोफाइल, अपलोड डॉक्यूमेंट्स, देन चूज प्रेफरेंस एंड लॉक, आपके प्रेफरेंसेस चूज करने हैं और जो प्रेफरेंसेस है उनको लॉक करना है, जैसे कि आपने एनएलयू बैंगलोर एंटर कर दिया ओके, अब आपके रैंक है या नहीं उसके हिसाब से आपको एडमिशन मिलने वाला है, कोलकाता कर दिया, जोधपुर कर दिया, अब यहाँ आपको एडमिशन मिलने वाला है या नहीं, या फिर सीएनएलयू कर लिया, अब आपके रैंकिंग के हिसाब से आपको पर्टिकुलर कॉलेज जो है उसकी सीट जो है वो अलॉट होने वाली है ओके। अब सीट अलॉटमेंट के लिए आप अगर एक्सेप्ट करते हो तो आपको फीस पे करनी है, और वंस फीस पे कर दी तो आपको उसके बाद में विजिट करना है एट पर्टिकुलर सेंटर और वहां सारे डॉक्यूमेंट्स आपको सबमिट करने हैं, आपका एडमिशन हो गया, सिंपल प्रोसेस है गाइस। कैंपस प्लेसमेंट की बात करूं देन गाइस, कैंपस प्लेसमेंट इतनी अच्छी तो नहीं है, बट यस इंटर्नशिप काफी सारी होती है, और जैसे कि मैंने कहा है दिस इज अ जज फैक्ट्री ओके। सो पटना डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में भी बहुत सारे स्टूडेंट्स एलुमनाई रह चुके हैं, दिल्ली हाई कोर्ट में भी चले गए हैं, सुप्रीम कोर्ट में भी रह चुके हैं, स्टूडेंट का यही माइंडसेट है भाई हम वहां पटना से कर रहे हैं तो हम जज बन के निकलने वाले हैं ओके गाइस। सो पैकेजेस बहुत अच्छे मिलते हैं, वैसे भी हाईएस्ट पैकेज 14 लाख पर एनम, मीडियम 9 लाख पर एनम का पैकेज मिलता है, लोवेस्ट 4.5 टू 5 लाख पर एनम ओके। इतने अच्छे पैकेजेस मिलते भी है गाइस, और इंटरनेशनली भी पैकेजेस मिलते हैं अराउंड 18 टू 20 लाख पर एनम ओके गाइस। सो जैसे कंपनी विजिट करती है गाइस पैकेजेस तो अच्छे मिलने ही वाले हैं, बट एज आई सेड जज मेकिंग फैक्ट्री, आपको टारगेट करना चाहिए सीएनएलयू पटना ओके। नाउ लेट्स टॉक अबाउट द टॉप रिक्रूटर्स, तो ये सारे लिस्टेड है, अमर चंदन मंगलदास, नितिकेशन कुसलेक्स, आरडीए लीगल कोलकाता, आराशया एंड एसोसिएट्स पटना, खैतानंद कंपनी, आरएसएल लॉ कंसल्टेंट्स, एके सिंह एसोसिएट्स। गाइस मोस्टली मैंने यहां लॉ फर्म सेंटर किया क्योंकि लॉ फर्म्स
काफी सारे स्टूडेंट्स लॉ फर्म को चूज करते हैं और काफी सारे लॉ फर्म्स विजिट करते हैं एट द कैंपस और स्टूडेंट्स भी प्रेफर करते हैं. ओके गाइस, ऑल्दो कंपनी दूसरी भी आईसीआईसी बैंक, आईडिया एंड फॉर्म रूटर्स, बहुत सारी कॉर्पोरेट कंपनीज भी है जहां स्टूडेंट्स एलुमनाई रह चुके हैं. और तो जैसे कि मैंने कहा है जज मेकिंग फैक्ट्री, सो गाइस काफी सारे स्टूडेंट्स पटना हाई कोर्ट में भी काम कर चुके हैं. ओके गाइस, सो दैट्स इट फ्रॉम द टुडेज वीडियो. स्टिल अगर कुछ भी डाउट्स है गाइस जस्ट आस्क मी इन द बिलो कमेंट सेक्शन, विल ट्राई टू आंसर ऑल ऑफ योर क्वेरीज. सो ऑल द बेस्ट फॉर योर प्रिपरेशन. अगर प्रिपरेशन ही कर रहे हो फॉर 2022 एंड 23, कॉल ऑन बोर्ड लाइन नंबर 8828581455 and 54 और विजिट योर वेबसाइट manoj.com/lawentrance. So, for all exam updates and notifications, follow our social media handles such as YouTube, Facebook, Insta, and you can also join our Telegram group. So, that's it, guys. All the best for your preparation. So, guys, in the description, I also provided the Google Form link. Go to that particular link, fill all the details, and you will get a free counseling session from our experts. Okay, classroom coaching start ho chuki hai at Mumbai. So, you can call on respective numbers, and you can book your seat at Borivali, Vasai, and Dadar. So, that's it, guys. All the best for your preparation. See you in the next video.